शुभम जीके ट्रिक यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। नमस्कार आप सभी को। तो शुभम जीके ट्रिक यूट्यूब चैनल पे मैं आपको जो काफ़ी दिनों से क्लास नहीं ले पा रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा जब बीमार चल रहा हूँ, हेल्थ अच्छी से नहीं है। तो जैसे ही मेरी हेल्थ अच्छी हो जाएगी तो मैं आपकी वहाँ पे क्लासेस जो है रेगुलर ले जाऊँगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप HPSSC की नोटिफिकेशन देख रहे हैं। तो आप सभी को पता है कि HPSSC द्वारा जो 962 जो पोस्ट कोड था सेक्रेटरीट क्लर्क वाला, उसकी जो रिज़ल्ट जो जारी किया गया था, ठीक है। तो आपके काफ़ी सारे जो 897 के आसपास जो यहाँ पे बच्चे अभ्यर्थी जो इसमें पास हुए थे, ठीक है, उसको जो पास किया गया था HPSSC द्वारा। तो उनके लिए जो है टाइपिंग टेस्ट जो आपका होने वाला है वो आ चुकी है डेट। तो 1/11/2022 से 5/11/2022 तक जाओ HPSSC द्वारा जाओ क्लर्क पोस्ट कोड 962 के जो टाइपिंग टेस्ट जो लिए जाएंगे। कहाँ पे लिए जाएंगे? वो HP स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर बोर्ड में जाओ लिए जाएंगे, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं। तो अभ्यर्थियों को जो SMS के माध्यम से सूचित कर दिया गया है। अभ्यर्थियों के एडमिट कार्ड जो www.hpssb.sp.gov.in पे जो उपलब्ध जो हो जाएंगे, ठीक है। आप वहाँ से जो एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और अगर कोई भी जानकारी चाहिए आपको जो, तो आप टोल फ्री नंबर पे कॉल कर सकते हैं 1800 180 8095, या फिर जाओ 01972222211 या फिर 222204 पे जो आप आयोग को जो कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और बाकी जो आपको वेबसाइट पे जानकारी मिलती रहती है तो आप उसको जो है वहाँ पे देख सकते हैं। तो सिंपल, डेट ऑफ टेस्ट कब है? टाइपिंग टेस्ट आपका 962 वालों के लिए 1/11/2022 से लेकर 5/11/2022 के बीच में है, ठीक है। इसको ध्यान देना है। ये ऊपर नीचे हो सकती है, तो आप शुभम जीके ट्रिक यूट्यूब चैनल पर जाओ, बने रहिएगा। तो अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही है। कल फिर मिलता हूँ एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।